हाय, मेरा नाम गौरव है और ये रहा मेरा यूट्यूब चैनल। जब मैं 12th में था तब मुझे व्लॉगिंग का चस्का लगा था, बट उस टाइम तो मैंने कूल बनने के लिए स्टार्ट कर दिया था। पर जैसे जैसे मैं आगे बढ़ता गया और चीज़ों को सीखा और जाना, तो ये मुझे बहुत अच्छा लगने लगा और ये मेरा पैशन बन गया। पर कुछ रीज़न के चलते मैंने कुछ टाइम के लिए वीडियोज़ डालना बंद किया और जब मैं वो यूट्यूब पर वापस आया तो मेरे व्यूज़ डाउन हो गए। तो मुझे अपने चैनल पर फिर से पहले की तरह ग्रोथ करनी है, जिसके लिए मैं अपने चैनल पर काम करूंगा और वीडियोस डालने का शेड्यूल बनाऊंगा। तो आइए आप भी मेरे इस जर्नी में शामिल हो जाइए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और जुड़ जाइए मुझसे।